हाय गाइस, दिस इज़ डॉक्टर स्वर्णिमा एंड आज हम विटामिन के की बात करेंगे। तो विटामिन ए के फंक्शंस क्या क्या हैं? ये आपके ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है। तो ब्लड क्लॉटिंग कैसे होती है? आपके कुछ क्लॉटिंग फैक्टर्स होते हैं जो लिवर में प्रोड्यूस होते हैं। वो क्या करते हैं? ब्लड क्लॉट करते हैं और उसकी वजह से वूंड हील जल्दी होता है और आपको बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग नहीं होती। तो अगर आपको विटामिन के की डेफिशिएंसी होगी तो आपको क्या सिम्टम्स क्या क्या देखने पड़ेंगे? आपको नोज ब्लीड की प्रॉब्लम हो सकती है, आपको प्रोफ्यूज ब्लीडिंग हो सकती है, वूंड हीलिंग जल्दी नहीं हो रही है, स्कार्स जल्दी हील नहीं हो रहे हैं और आपका लिवर फंक्शन भी इम्बैलेंस्ड है। तो पहला फंक्शन ये हो गया कि आपकी वूंड हीलिंग और ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है। सेकेंड, ये आपकी बोन हेल्थ को सही रखता है। तो जिन लोगों को विटामिन के की डेफिशिएंसी रहेगी उन लोगों को ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोआर्थराइटिस की प्रॉब्लम बहुत रहती है। थर्ड फंक्शन इज आपकी इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाता है, इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग करता है। फोर्थ इज आप लोगों के इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंसेस को बैलेंस आउट करता है। तो जैसे आपको डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम हो गई, उसकी वजह से आपको जो भी नर्वस सिस्टम की प्रॉब्लम आएगी, जिससे नींद नहीं आ रही है और बहुत ज़्यादा थकान हो रही है, वीकनेस हो रही है, फटीग हो रही है, तो उसमें विटामिन के आपकी हेल्प करता है। फोर्थ इज़ ये आपके न्यूरोलॉजिकल इम्बैलेंस और उसके अलावा नर्वस सिस्टम को हेल्दी रखता है। ये सारे फंक्शंस हो गए विटामिन के। आपकी कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम को भी हेल्दी रखता है, ये आपकी हार्ट हेल्थ को सही रखता है। तो अगर आपको विटामिन के की डेफिशिएंसी हुई तो क्या क्या सिम्टम्स हो सकते हैं? तो सबसे पहले तो आपका ब्लड क्लॉट नहीं होगा, तो आपको बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होगी, आपको नोज ब्लीड हो सकती है, आपको स्टूल में ब्लड आ सकता है, आप डार्क स्टूल पास कर सकते हैं डार्क ब्लड के साथ। उसके साथ साथ कोई भी सर्जरी हुई है तो उसके बाद बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होगी क्योंकि ब्लड थोड़ा थिन हो जाएगा। नाउ नेक्स्ट इज़ कार्डियोवैस्कुलर हेल्थ आपकी थोड़ी वीक हो जाएगी और कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो सकती है। उसके अलावा बोन हेल्थ ठीक नहीं रहेगी तो ऑस्टियोपोरोसिस या फिर ऑस्टियोआर्थराइटिस की प्रॉब्लम हो सकती है। फ्रैक्चर्स बहुत जल्दी होंगे विटामिन के की कमी की वजह से। और उसके अलावा वही आपके इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंसेस जो हैं वो वीक हो जाएंगे। तो रिच सोर्सेज ऑफ विटामिन के आर फॉर नॉन वेजिटेरियन आप लोग एग्स ले सकते हैं, फिश ले सकते हैं, बीफ ले सकते हैं, पोर्क ले सकते हैं। और फॉर वेजिटेरियन, सो ऑलवेज रिमेंबर, वेजिटेरियन हमेशा ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स लीजिए, जैसे कि एस्पेरेगस हो गया, पीज हो गया, बीन्स हो गए, ब्रोकली हो गया, स्पिनच हो गया, ब्रसेल्स स्प्राउट्स हो गए, स्प्राउट्स हो गए। तो ये सारी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स है। पोकरा हो गया। उसके अलावा आप ये हो गई ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स। सेकेंडली उसके अलावा आप पीनट्स ले सकते हैं, नट्स एंड सीड्स ले सकते हैं और मिल्क का इंटेक कर सकते हैं। दैट्स इट, दीज आर योर ऑल सोर्सेज ऑफ विटामिन के। विद दिस आप ग्रीन फ्रूट्स लीजिए, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स लीजिए एंड बनाना का इंटेक कीजिए। दैट्स इट, टेक केयर, स्टे हाइड्रेटेड, स्टे हेल्दी।